ये काफी इंटरेस्टिंग सवाल है कि आखिर प्री हिस्टोरिक काल में मौजूद जानवर इतने बड़े क्यों हुआ करते थे। जैसे कि डायनासोर्स, ये रेप्टाइल्स कंपैरेटिवली आज के रेप्टाइल्स के मुकाबले काफी ज्यादा बड़े हुआ करते थे। तो आखिर ऐसा क्या था उस समय जिसके कारण इन जानवरों के बीच इतना ज्यादा डिफरेंस आ गया। तो इस सवाल का जवाब बिल्कुल सिंपल है यार, लेकिन जवाब जानने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दिया करो। कुछ चैनल वाले हैं जो लाइक और सब्सक्राइबर्स पाने के लिए नॉलेज की जगह माँ बाप की कसम देते रहते हैं, लेकिन इस चैनल पे आपको प्योर नॉलेज ही मिलेगा। दरअसल बात यह है कि ये सब खेल एनवायरनमेंट का है। जैसा कि प्रेजेंट में हवा में ऑक्सीजन लेवल 21% है, मगर प्री हिस्टोरिक काल के दौरान ऑक्सीजन लेवल 30 to 35% तक हुआ करता था। और इतनी फ्रेश हवा होने के कारण उस समय के जानवर इतना विशालकाय शरीर गेन कर लेते थे।